Assalamu alaikum guys, once again welcome to my channel. Hope you are all doing great. आज की वीडियो भी बहुत इंटरेस्टिंग, इंफॉर्मेटिव और शॉर्ट सी होने वाली है। इतनी ज़्यादा भी शॉर्ट नहीं, आप इसे मीडियम शॉर्ट कह सकते हैं, क्योंकि ये जो करंट सीज़न चल रहा है उससे रेलिवेंट है। ना सिर्फ करंट सीज़न से बल्कि आने वाले कुछ महीनों में भी ये चीज़ बहुत ज़्यादा पीक पर होगी। तो यस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम सीखेंगे 3 होम रेमेडीज़ फॉर कफ, कोल्ड एंड फ्लू। जब सर्दी ज़ुकाम हो जाता है तो कैसे होम रेमेडीज़ बनाकर देना कितना हेल्दी होता है, ख़ासकर छोटे बच्चों के लिए, क्योंकि डिफरेंट कफ सिरप और मेडिसिन्स बच्चों के मेटाबॉलिज्म को सूट नहीं करती। तो बेहतर है आप होम रेमेडीज़ ही ट्राई करें जो कि नेचुरल और हेल्दी हों। अब मेरा यहाँ ये कहने का मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आप डॉक्टर या हॉस्पिटल को टाटा बाय बाय कह दें कि हम तो ऑलराउंडर हैं, हमें हर चीज़ का पता है। नहीं, मैं यहाँ सिर्फ सीजनल फ़ीवर की बात कर रही हूँ, जो मौसम चेंज होने से बुखार, नज़ला, ज़ुकाम बच्चों में हो जाता है। अगर सीवियर कंडीशन है तो आप लाजमी डॉक्टर से कंसल्ट करें। अगर नॉर्मल सीजनल डिजीज़ है तो आप मेरी ये वीडियो देख लें। तो चलते हैं फर्स्ट रेमेडी की तरफ, जो कि है हल्दी के दूध से। इसे हम लोग इजीली सिंपल से इंग्रेडिएंट यूज़ करके बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए होगा 1 कप दूध, हाफ़ टी स्पून टर्मरिक यानी कि हल्दी। हल्दी तो वैसे ही बड़ी फेमस है हमारे हेल्थ एंड ब्यूटी की कैटेगरी में। ये आपको इंस्टेंट रिलीफ देगी। उसके अलावा चेस्ट प्रॉब्लम में भी काफ़ी बेनिफिशियल है। जैसे कि सर्दियों में छोटे बच्चों को चेस्ट प्रॉब्लम होती है, सांस के साथ खड़खड़ की आवाज़ आना, उस कंडीशन में ये काफ़ी बेनिफिशियल है। नेक्स्ट इसमें थोड़ी सी काली मिर्च ऐड कर दें। ये भी एंटीबैक्टीरियल होती है, इंस्टेंट रिलीफ देकर इन्फेक्शन से फाइट करती है। और एंड पर आप इसमें 2 से 3 चम्मच शुगर यानी कि चीनी के ऐड कर दें। फिर इसे लो फ्लेम पर 3 से 4 उबाल आने दें, तभी इसका फ्लेवर बढ़ेगा और स्लोली ये येलो कलर में टर्न हो जाएगा। इसे आप गरम ही पिएं और दिन में 2 दफ़ा लाजमी पिएं। तो ये थी हमारी फर्स्ट मज़ेदार सी रेसिपी। अब देख लेते हैं सेकंड रेसिपी, जो कि बनेगी अदरक से। आप इसे जिंजर टी भी कह सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए होगा अदरक हाफ इंच ग्राइंड किया हुआ, पानी 1 कप, हनी या गुड़ 1 चम्मच, लेमन जूस हाफ। एक बर्तन में 1 कप पानी डाल लें और इसमें ग्राइंड किया हुआ अदरक डाल दें और इतना पकाएं कि पानी का कलर चेंज होना स्टार्ट हो जाए। फिर इसे चूल्हे से उतार लें और हाफ लेमन स्क्यूज़ करें। लेकिन एक बात का ख्याल रखना है कि लेमन आपने हमेशा सर्विंग टाइम पर डालना है, यानी चलते हुए चूल्हे पर नहीं डालना, वरना पूरी ड्रिंक का टेस्ट चेंज हो जाएगा। तो तैयार है हमारा अदरक का काढ़ा, जिंजर टी, जिंजर ड्रिंक। इसे बहुत सारे डिफरेंट नामों से बुलाया जाता है। ये बहुत ही बेनिफिशियल है, वर्ल्ड वाइज बहुत फेमस है। थर्ड रेसिपी है तुलसी से। इसे भी हम बड़े आसानी से बना सकते हैं। अक्सर घरों में तुलसी के पौधे भी होते हैं। तो इस ड्रिंक को बनाने के लिए हम लेंगे तुलसी के ऑलमोस्ट 10 पत्ते, काली मिर्च 2 क्रश की हुई, 1 चम्मच गुड़ और 1 कप के अराउंड पानी। एक बर्तन में पानी डालकर 10 साफ़ धुली हुई तुलसी के पत्ते डाल दें। ये ड्रिंक बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, ख़ासकर तब जब बच्चों को रनिंग नोज़ की प्रॉब्लम हो। तो आप ये दे दीजिए, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जैसे डिफरेंट कफ सिरप्स भी के होते हैं, आप इसे आसानी से बनाएं। आप जब पानी बॉयल हो जाए, आप उसमें गुड़ का पाउडर और काली मिर्च डाल दें। अच्छी तरह से मिक्स कर लें और इसे 5 मिनट बॉयल करें और फिर स्टेन करके यूज़ करें।
इसे भी आप दिन में 2 बार यूज़ कर सकते हैं, तभी आपको कफ और कोल्ड से रिलीफ मिल सकेगा। सो दैट्स इट गाइस, ये थी मेरी आज की वीडियो। एंड इफ़ यू लाइक इट एंड फील दिस वीडियो इज़ हेल्पफुल फॉर यू, देन हिट द लाइक बटन। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।